हाय दोस्तों, कैसे हो? वाह, आर्मी जीप इसको चलाते हैं। कितनी सुंदर! अरे, स्पोर्ट्स कार कितनी सुंदर! ऑटो रिक्शा, वाह, कार इसको चलाते हैं। वाह, लेमोनी कार कितनी अच्छी! वाह, जेसीबी, वाह, एक और जेसीबी आ गई, इसको भी चलाते हैं। पोपो, वाह, ट्रेन कितनी अच्छी! चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। वाह, साइकिल कितनी सुंदर! और कितने सारे खिलौने! वाह, ट्रैक्टर, जेसीबी, साइकिल, वाह, कैमल का छोटा सा बच्चा, अरे ये तो बैठा है। वाह, कैमल, अरे ये खड़ा है, कितना अच्छा है। वाह, इसके तो बच्चा भी है छोटा सा, कितना अच्छा। वाह, स्कूटर कितना सुंदर! चलो इसको चलाते हैं। बुम बुम बुम, बुम बुम बुम। वाह, कार कितनी सुंदर! वाह, ट्रैक्टर, एम्बुलेंस, चलो ट्रैक्टर को चलाते हैं। वाह, वाह, आर्मी जीप, अरे ये तो इसके ऊपर तो तोप भी है। वाह, इसको चलाते हैं। कितना स्वीट होम है। वाह, एम्बुलेंस, ऑटो रिक्शा, चलो एम्बुलेंस को चलाते हैं। बूम बूम, बूम बूम, कितनी अच्छी है ऑटो रिक्शा, स्मॉल ऑटो रिक्शा। वाह, कितना सुंदर, कितना अच्छा! अरे वाह, स्कूटी, वाह, ये तो शीला की स्कूटी है। वाह, कितना अच्छा! इसको चलाते हैं। एक और स्कूटी, वाह, दो दो स्कूटी है इनके पास तो, कितनी सुंदर है। वाह, वेरी स्वीट होम। बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करो। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। वाह, जेसीबी, एम्बुलेंस, वाह, कितना अच्छा घर है, कितना स्वीट है। चारों ओर पेड़ है, फूल भी है। वाह, कितना सुंदर, कितना! अरे एप्पल का पेड़, वाह, इसके तो एप्पल भी लगे हुए हैं। वाह, यहाँ पे कैमल भी है, डॉगी भी है। वाह, स्कूटर भी है। कैमल एप्पल के पेड़ को खा रहा है, देखो कैसे खा रहा है, फटाफट खा रहा है ना, एप्पल खा रहा है। नीचे कैमल का बच्चा बैठा है, वो बैठा है। कैमल एप्पल का पेड़ खा रहा है। वाह, डॉगी भी है जो गर्दन हिला रहा है, देखो देखो अभी गर्दन हिलाएगा। वाह, कितना सुंदर डॉगी है। वाह, गर्दन हिला रहा है। वाह, ऐसे ही कितना वीडियो देखने सुंदर, के लिए चैनल को कितना सब्सक्राइब सुंदर करें, गर्दन हिला रहा है वीडियो डॉगी। को लाइक करें। वाह, कितना स्वीट घर है। वाह, कितने सारे खिलौने हैं। आर्मी जिप्सी, स्पोर्ट्स कार,